अच्छा मैडम है झूठी। तो हे गाइस, आज मैं जाने वाला हूँ अपने बाइक की सर्विस कराने। तो चलो निकलते हैं। तो है गाइस, अभी मैं जा रहा हूँ बाइक को सर्विस कराने। अभी तो मैं रास्ते में ही हूँ, तो लेट्स गो। और मैं सोलो ही जा रहा हूँ। गाड़ी का वाइब्रेशन थोड़ा बढ़ गया है। वहाँ पे प्रेशर चेक किया तो 10 पे था। दोबारा से यहाँ पे लॉकडाउन लगने वाला है। अब बस 4 किलोमीटर ही है, फिर अपन पहुंच जाएंगे सर्विस सेंटर पे। आ गया अपना शोरूम। तो बाहर कुछ इस तरह से दिखता है। चलो अंदर चलते हैं। ये 150, 200, ये रहा 125। सबसे अच्छा लगा 250 का जो आगे का हेडलैम्प है। भाई क्या लग रहा है। ये है 200, ये भी सही। हमारा हेलमेट और हमारा गाड़ी का काम चल रहा है उधर। KTM मैडम, पूरी KTM मैडम, इसको डीलिंग फीलिंग कर दी मैडम। वो बहुत झूठा आदमी है। नहीं झूठा नहीं, अच्छा मैडम है। झूठी। वो वाला अच्छा वाला बहुत अच्छा मैडम। इसका मानना सेल्समैन। और ये क्या है वो ना, हमारा KTM भाई के ये हमारा व्हाट्सअप है, ये हमारा सेल्स अपना सर्विस चालू है। अभी भी काम चालू है। हो गया सर्विस, अब चल रहा है वॉशिंग। तो अभी हो चुका है अपना सर्विस क्लियर। अभी टाइम हुआ है 4:42। चलते हैं इसको। गाड़ी अभी धुल के आ चुका है, देखते हैं कि कैसे लगता है चलाने में। इसका जो चेंज हुआ है, ये कवर चेंज हुआ है
और ये वाला क्लच पूरा सेटअप चेंज हुआ है। अब चलते हैं, थोड़ा पेट्रोल डलवा लेते हैं। बहुत रिफाइंड हो चुका है बाइक पहले से। आफ्टर सर्विस गाड़ी बहुत स्मूथ हो गई। अभी मैं मार्केट के अंदर हूँ क्योंकि मुझे भी पेट्रोल डलाना है, फिर जाना है घर। बहुत ट्रैफिक है भाई इधर। तो चलो चलते हैं अब घर। अभी मैं हूँ अपने मार्केट में, बस पहुँचने ही वाला हूँ।